श्रीलंका विद्यालय जहाँ मारू नाम है जाडेजा पी धोरण छ विषय हिंदी पाठ चार हिंदी एकावन सौ क्या क्या अभ्यास करवाओ विद्यालय मित्रों तब धोरण पांच में गिनती आए थे तरह तुम एक पचास सुधी में अभ्यास करो हे धोरण छे पांच चार गिनती एकावन थी सौ एन आज आप अभ्यास करवा है आम तो तुमने एकरा आवड़ता ही कारण कि चार एक थी चार धोरण सुधी तुमने हिंदी ने एकरा भाव लीधा हो तो आप पांच छ विषय हिंदी धोरण छ पांच चार गिनती एकरा से एकावन थी सौ एना विषय आज आप अभ्यास करवा है तो हूँ तुमने सरस मजा रीते समझाश तुम ध्यान की सांभजो विद्यार्थी मित्रों गिनती एकावन थी सौ सुधी तो शिक्षक छात्रों को समूह में बिठा कर एकावन से सौ तक के गिनती का उच्चारण करवाएंगे। हमें शिक्षक से विद्यार्थी ने समूह में एट्ले क्या बेसाड़ी ने एकावन थी सौ सुधीना एकड़ा है एना विषे अभ्यास करावे छे। तो आज आप हिंदी ना एकड़ा एट्ले गिनती हिंदी में एने गिनती कहवाई गुजराती में आप शूँ कही एकड़ा हिंदी में एने शूँ कहवाई तो गिनती એટલે આપણે ગિનતી એકાવનથી સો સુધી છે એના વિશે આપણે અભ્યાસ કરીશું। તો પાંચડે એકડે એકાવન આપણે ગુજરાતીમાં શું બોલીએ એકાવન બોલીએ અને હિન્દીમાં શું બોલવાનું એકાવન। પાંચડે બગડે બાવન જો બાવન શબ્દ બરાબર છે ગુજરાતીમાં આપણે શું બોલીએ બાવન તો હિન્દીમાં પણ શું બોલીએ બાવન। પાંચડે તગણ ત્રેપન તિરપન આપણે ગુજરાતીમાં શું બોલીએ ત્રેપન હિન્દીમાં શું કહેવાનું તિરપન। પાંચડે ચોગડે ચોવન આપણે ગુજરાતીમાં શું બોલીએ તો કે ચોપન હિન્દીમાં શું બોલવાનું તો કે ચોવન। બે પાંચડા પચપન ગુજરાતીમાં આપણે શું કહીએ પંચાવન એમ પણ હિન્દીમાં આપણે શું કહેવાનું છે પચપન પચપન એટલે પંચાવન। પાંચડે છગડે છપ્પન જો ગુજરાતીમાં આપણે છપ્પન જ કહીએ તો હિન્દીમાં પણ એને છપ્પન જ કહીએ છીએ। પાંચડે સાતડે સત્તાવન હિન્દીમાં આપણે સત્તાવન કહીએ છીએ ગુજરાતીમાં પણ એને શું કહીએ સત્તાવન એટલે એમાં કોઈ ફેરફાર નથી। પાંચડે આઠડે અઠાવન તો હિન્દીમાં આપણે શું કહીએ અઠાવન ગુજરાતીમાં શું કહીએ છીએ તો કે અઠાવન। પાંચડે નવડે ઉનસઠ જો અહીંયા ફેર છે આપણે ગુજરાતીમાં શું કહીએ ઓગણસાઠ પાંચડે નવડે ઓગણસાઠ એમ બોલીએ પણ અહીંયા આપણે હિન્દીમાં શું આપ્યું છે ઉનસઠ ઉનસઠ એટલે ઓગણસાઠ। છગડે મીંડે સાઠ આપણે ગુજરાતીમાં શું કહીએ સાઠ એ બોલ્યા પણ આપણે હિન્દીમાં સાઠ એમ બોલવાનું છે હિન્દીમાં આપણે શું કહીએ સાઠ। ત્યાર પછી છગડે એકડે ત્યાર પછી શું આવે છે છગડે એકડે એકસઠ આપણે ગુજરાતીમાં એકસઠ બોલીએ એની જગ્યાએ શું બોલવામાં આવે ઈ એકસઠ આપણે ગુજરાતીમાં એ બોલીએ એકસઠ અહીંયા હિન્દીમાં એકસઠ। છગડે બગડે બાસઠ એ શબ્દ સેમ જ છે આપણે ગુજરાતીમાં પણ એને શું કહીએ બાસઠ। છગડે તગડે ત્રેસઠ ગુજરાતીમાં આપણે શું કહીએ ત્રેસઠ। છગડે ચગડે ચોસઠ હવે આ શબ્દ સેમ છે ચોસઠ આપણે ગુજરાતીમાં શું કહીએ ચોસઠ। છગડે પાંચડે પેંસઠ અહીંયા થોડુંક અલગ પડી જાય છે ગુજરાતીમાં આપણે શું કહીએ પાંસઠ। બે છગડા છાસઠ એ આપણે ગુજરાતીમાં છાસઠ શબ્દ થઈ જાય પણ આપણે હિન્દીમાં એને શું કહેવાય છિયાસઠ છિયાસઠ એટલે છાસઠ। છગડે સાતડે સડસઠ હવે ગુજરાતીમાં આપણે શું કહીએ સડસઠ એમ બોલીએ અહીંયા હિન્દીમાં આપણે સડસઠ બોલીએ છીએ। છગડે આઠડે અડસઠ હવે ગુજરાતીમાં આપણે શું કહીએ તો કે અડસઠ અડસાઠ હોય એમ કહીએ ને તો હિન્દીમાં અડસઠ કહેવાય અડસઠ એટલે અડસાઠ। છગડે નવડે ઉનહત્તર ઉનહત્તર એટલે ઓગણસિત્તેર ઉનહત્તર એટલે ઓગણસિત્તેર તો છગડે નવડે ઉનહત્તર ઉનહત્તર એટલે ઓગણસિત્તેર। સાતડે મીંડે સિત્તેર આપણે ગુજરાતીમાં સિત્તેર કહીએ પણ હિન્દીમાં શું કહેવાય સત્તર હિન્દીમાં સત્તર સત્તર એટલે સિત્તેર। ત્યાર પછી આવે છે સાતડે એકડે ત્યાર પછી શું આવે છે સાતડે એકડે એકોતેર આપણે ગુજરાતીમાં એકોતેર બોલીએ પણ અહીંયા ઇક ઇતર એટલે એકોતેર હિન્દીમાં એને શું કહેવાય ઇક ઇતર એટલે એકોતેર। ત્યાર પછી સાતડે બગડે બોતેર હિન્દીમાં આપણે બહત્તર કહીએ છીએ ગુજરાતીમાં શું બોલીએ બોતેર હિન્દીમાં શું કહેવાય બહત્તર બહત્તર એટલે બોતેર। સાતડે તગડે તોતેર ગુજરાતીમાં આપણે તોતેર બોલીએ છીએ પણ હિન્દીમાં આપણે શું કહેવાય તિહત્તર તિહત્તર એટલે તોતેર સાતડે તગડે તોતેર। ત્યાર પછી આવે છે ચિમોતેર
सातड़े चौगड़े चिमोतेर पर आप हिंदी में शूँ कहवा चौहत्तर चौहत्तर एट्ले चिमोतेर गुजराती में चुम्बोतेर बोलिए हिंदी में चौहत्तर चौहत्तर एट्ले चिमोतेर सातड़े पाचड़े पिंचोतेर अपने गुजराती में पिंचोतेर कहे पर आप शूँ बोलवा पचहत्तर पचहत्तर एट्ले पिंचोतेर सातड़े छगड़े छोतेर गुजराती में आप छोतेर बोलीए हिंदी में छिहत्तर छिहत्तर एट्ले सातड़े छगड़े छोतेर त्यार पछी आवे छे बे सातड़ा सत्योतेर गुजराती में आप शूँ कही सत्योतेर पर आप हिंदी में सत्योतेर बोलातु नहीं हिंदी में आप शूँ कही सतहत्तर सतहत्तर एट्ले सत्योतेर त्यार पछी सातड़े आठड़े अठ्योतेर अठ्योतेर एट्ले अठहत्तर अठहत्तर एट्ले इठोतेर हिंदी में शूँ कहवाय अठहत्तर त्यार पछी सातड़े नवड़े ओगणसी आप गुजराती में शूँ कह ओगणसी पण आप अलग बोलवानुं छे हिंदी में एने उन्नासी कहवाय उन्नासी एट्ले ओगणसी त्यार पछी आवे छे एसी आठड़े मिंडे एसी आप गुजराती में एसी बोलीए छीए बोलीए छीए तो हिंदी में एने शूँ कहवाय अस्सी अस्सी एट्ले एसी त्यार पछी एक्यासी आठड़े एकड़े एक्यासी एक्यासी बोलीए छीए तो हिंदी में पण आपणे शूँ कहीए एक्यासी त्यार पछी आठड़े बगड़े ब्यासी गुजराती में शूँ बोलीए ब्यासी पण हिंदी में एने शूँ कहेवाय बयासी आठड़े तगड़े त्यासी आपणे गुजराती में त्यासी बोलीए छीए पण हिंदी में शूँ आपेलू छे तिरासी तिरासी आठड़े तगड़े त्यासी अने हिंदी में तिरासी कहेवाय हवे आठड़े चौगड़े चौर्यासी हवे आपणे हिंदी में शूँ कहेवानुं एने चौरासी चौरासी गुजराती में एने चौरासी बोलीए छीए हिंदी में एने चौरासी चौरासी एटले चौरासी आठड़े पाँचड़े पंचासी जो अँ हिंदी में आप पंचासी बोलीए नहीं पण शूँ कहेवानुं पंचासी पंचासी एटले आठड़े पाँचड़े पंचासी आठड़े छगड़े छियासी हिंदी में आप शूँ बोलीए छियासी तो गुजराती में आप शूँ कहे छियासी एम तो हिंदी में शूँ कहवाय छियासी आठड़े सातड़े सत्यासी तो हिंदी में आप शूँ कहवानुं सतासी सतासी एटले आठड़े सातड़े सत्यासी त्यार पछी बे आठड़ा अठ्यासी आपणे गुजराती में अठ्यासी बोलीए छीए पण हिंदी में अठ्यासी बोलातु नथी एने शूँ कहेवाय अठासी अठासी एटले अठ्यासी त्यार पछी आठड़े नवड़े नेव्यासी एटले नवासी हिंदी में शूँ कहे छे एने नवासी पण गुजराती में आपणे एने शूँ कहेवाय नेव्यासी एटले आठड़े नवड़े नवासी त्यार पछी आवे छे नेव नवड़े मींडे नेव नेव एटले नब्बे गुजराती में आपणे नेव कहीए हिंदी में एने शूँ कहेवाय नब्बे त्यार पछी आवे छे एकाणु एटले एकाणु गुजराती में आपणे नवड़े एकड़े एकाणु बोलीए पण एने एम न बोलाय हिंदी में शूँ कहेवाय एक्यानबे एक्यानबे एटले एकाणु त्यार पछी नवड़े बगड़े बानबे बानबे एटले बाणु आपणे गुजराती में शूँ बोलीए छीए तो के बाणु हिंदी में शूँ कहेवानुं तो के बानबे नवड़े तगड़े ताणु आपणे गुजराती में शूँ कहीए ताणु तो हिंदी में शूँ कहे छे तिरानबे तिरानबे एटले ताणु नवड़े चौगड़े चौराणु हिंदी में शूँ कहवाय चौरानबे नवड़े पाँचड़े पंचाणु हिंदी में शूँ कहवाय पंचानबे गुजराती में शूँ कहे छे पंचाणु हिंदी में पंचानबे नवड़े छगड़े छन्नु तो छियानबे जो छियानबे एट्ले छन्नु आप गुजराती में छन्नु कही हिंदी में शूँ कहे छे छियानबे छियानबे एट्ले छन्नु त्यार पछी नवड़े सातड़े सत्तानबे सत्तानबे एट्ले सत्ताणु शूँ आवे सत्ताणु सत्तानबे एट्ले सत्ताणु त्यार पछी नवड़े आठड़े अठानबे अठानबे एट्ले अठाणु त्यार पछी बे नवड़ा नवाणु आपणे गुजराती में नवाणु बोलीए छीए पण हिंदी में शूँ कहेवानुं निन्यानबे निन्यानबे एट्ले नवाणु बे नवड़ा नवाणु हवे त्यार पछी हिंदी में सौ आवे छे सौ शब्द आपणे गुजराती में पण सौ ज कहीए छीए अने हिंदी में पण सौ ज कहीए छीए तो विद्यार्थी मित्रों गिनती विषे मैं सरस मजानो तमने एकावन थी सौ सुधीना एकड़ा समझाव्या छे बराबर ई तमारे होमवर्क में एकावन थी सौ सुधी एक वार लखीने पाका करवाना छे नमस्कार विद्यार्थी मित्रों जय माता दी।